बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिसमीकम नाजरीन सामीन तो वो पंजाबी में कहते हैं कहानी फिर मुक गई और आए भी वो गए भी वो ख़त्म कहानी हो गई और वही अंजाम हुआ जिसके बारे में हम बात कर रहे थे गुज्त कई प्रोग्रामों में और ख़ान साहब जो हैं वो अब चंद चंद रोज़ के मेहमान हैं वैसे तो उनको चले जाना चाहिए था अब तक क्योंकि साबित हो गया है कानूनी तौर पर अखलाकी तौर पर इमरान खान इस वक्त वज़ी अजम पाकिस्तान नहीं है और उनकी जो नंबर गेम है वो सारी सामने आ चुकी है इतिहादी तीनों जमातें छोड़ चुकी हैं मजमूरी तौर पर सत्रह वोट हैं उनके और इसके अलावा जो डिफेक्टेड हैं वो अलग हैं तो ये ये बात अब साबित है कि पार्लियामेंट में कौमी असब्बली में इमरान खान के पास अक्सरियत नहीं है तो इसका बड़ा अच्छा था कि अव्वल तो वो इतने बुलंद बांग दावे ना करते वो तुरप का पत्ता और वो ट्रंप कार्ड और वो सरप्राइज वो ना करते तो बेहतर होता जाते जाते कोई थोड़ी सी इज्जत बच जाती अभी भी वो अपनी इज्जत बचाने के मूड में नज़र नहीं आते और फिर उन्होंने कहा जी मेरे खिलाफ इंटरनेशनल साजिश हुई है और वो जो पाकिस्तान में बड़ा बिकता है चूरन के अमेरिका और मगरबी जो हैं वो साजिश करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसका उन्होंने सहारा लिया जलसे में उन्होंने जलसे से पहले अट्ठाईस मार्च का सत्ताईस मार्च का जो था वो लोगों को बुला बुला के घरों से खेल खेल कर बाहर निकाला कि आओ जी पता नहीं मैं क्या पटारी से क्या निकालने लगा हूँ और वहाँ पे लोगों का पूरा दिन ज़ाय करके और ख़ुद मैंने भी पहली बार इमरान ख़ान साहब का खिताब सुनने की जो है वो ज़रूरत महसूस की कि इतना कह रहे हैं सरप्राइज़ और ट्रंप कार्ड देखते हैं क्या निकालते हैं तो वो दो घंटे के खिताब के बाद वही बात हुई खोदा पहाड़ और निकला चूहा तो को, कोई उन्होंने बस वो एक ख़त लहराते रहे कि ये जी मेरे ख़िलाफ़ साजिश है और ये इंटरनेशनल एक ख़त है तो इसके अंदर मुझे धमकी दी गई है और ये अदम इतमाद इसी वजह से लाई गई है और कामयाब की जा रही है तो ये उन्होंने एक और शगुफा छोड़ दिया सरप्राइज़ तो नहीं था लेकिन शगुफ़ा ज़रूर था शगुफा इसलिए कि मैं इंटरनेशनल मामलों के हवाले से मेरी अपनी भीट है मैं इस पर खूस मैगजीन पब्लिश करता हूँ और इस पर मेरा वेब पोर्टल है मैंने बहुत से इंटरनेशनल दौरे किए हैं बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसिस कवर की हैं तो मुझे ये पता है कि और वैसे भी कॉमन सेंस की बात है कि साजिश जो होती है वो छुप के होती है वो खुल खुला के ऐलानियाँ नहीं होती वो ख़त लिख के नहीं होती कि जनाब वज़ी अजम पाकिस्तान साहब हम आपके ख़िलाफ़ ये साजिश करने लगे हैं ये एक ऐसा लतीफ़ा है कि इसने रही सही भी जो खान साहब की थी वो ख़त्म कर दी इसलिए वहाँ से चूँकि खिताब में भी कुछ नहीं था और आगे भी नज़र आ रहा था तो वज़ीर भी उससे चले गए थे अभी इनको चाहिए था कि एम के एम की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद और उनके इस्तीफ़ों के बाद और उससे पहले बाप की प्रेस कॉन्फ्रेंस बी ए पी की और जो बशारत चीमा साहब का इस्तीफ़ा है उसके बाद ख़ान साहब को फ़ैसला ले लेना चाहिए था लेकिन आज भी वो मुसीब थे कि वो कौम से खिताब करेंगे उस पर मुझे एक लतीफ़ा याद आया कि एक सरदार साहब थे वो एक दिन घर से निकले तो रस्ते में केले का छिलका पड़ा हुआ था तो वो उससे ज़ाहिर फिसल गए और गिर गए दूसरे दिन निकले घर से तो फिर रस्ते में केले का छिलका पड़ा हुआ था तो वो नजर पड़ी केले के छिलके पे तो आप सरदार जी परेशान हो गए और कहने लगे तो आज आज सान तिलकना पेगा यानी आज फिर हमें फिसलना पड़ेगा तो हान साहब ने खिताब का ऐलान किया तो फिर हमने कहा भाई आज फिर खिताब सुनना पड़ेगा और आज फिर हमें फिसलना पड़ेगा तो वो शुक्र है कि वो डी जी आई एस आई और मिल्ट्री चीफ़ साहब वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने कहा ये आप क्या उन्होंने उनको मश्रा दिया कि आप छोड़ दें इन बातों को ये इंटरनेशनल साजिशें जो हैं ये ख़तों से नहीं होती तो आप अपना मजीद तोा मत लगोएं और ये खिताब मुलतवी करें तो वो ख़िताब मुलतवी हो गया है अब असूली तौर तो पर ख़ान साहब को चाहिए कि आप जिद छोड़ दें इस्तीफ़े का ऐलान कर दें और कल चूँकि असम्बली का सेशन है तो उसमें बजाय वोटिंग वोट कराने के अब इमरान ख़ान साहब ख़ुद कहें शहबाज शरीफ साहब को कि लाइए जी अपना बंदा सामने लाएँ और पोलिंग करवाएं और आपको अक्सरियत मिलती है तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूं ये एक बड़ी अच्छी फेस सेविंग होगी अगर इमरान ख़ान साहब ये कर लें बाकी इज़्ज़त बेजती हर आदमी की अपने हाथ में है ख़ान साहब की भी अपने हाथ में है उनके मैारत जो हैं इज़्ज़त बेजती के वो मुख्तलफ हो सकते हैं कल देखते हैं क्या इस पर डेवलपमेंट होती है अल्लाह हाफिज़